हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस, आज मैंने खरीद लिया एक नया साउंड बार जो कि मिलता है अंडर 5000। तो साउंड बार का नाम है VW। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म ये है हंटर बार 2.1 चैनल साउंड बार। हंटर 160 वॉट आउटपुट के साथ आता है। तो फ्रेंड्स, एक बार बॉक्स पे थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्या क्या लिखा है। कुछ स्पेशल लिखा है कि नहीं। ओके, कोई फालतू की चीज़ नहीं लिखी, कोई फालतू का गिमिक नहीं लिखा हुआ। अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्स करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मैंने अमेज़ोन से 4500 रुपीज़ का परचेज़ करा है। तो फटाफट से अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या आइटम है और लुक्स देखेंगे। बॉक्स पे तो ऐसी है, लेकिन जो असली में प्रोडक्ट होता है उसमें काफ़ी फ़र्क होता है। अब देखते हैं खोल के फटाफट। परफेक्टली पैक। देखो भाई, कोई भी थर्माकोल नहीं टूटा हुआ। वेरी गुड पैकेजिंग बाय VW। ये हमारा सबवूफर, ये हमारा साउंड बार, एंड ये है VW का रिमोट। एक्सेसरीज देखते हैं पहले। रिमोट है इसमें, ऑक्स केबल, कुछ वॉल माउंट्स के लिए ये एक्सेसरीज भी हैं, प्लस इसमें आपको बैटरीज इंक्लूडेड हैं। तो वेरी नाइस, इतने कम प्राइस में बैटरी भी दे दी हमको, मज़ा आ गया। एंड जो सबसे कमाल की चीज़ है, जो सबसे बेस्ट चीज़ है अपने लिए, ये है इसका वारंटी कार्ड। आप इसको स्कैन करेंगे और वारंटी रजिस्टर कर सकते हैं। और सर्विस गाइस बहुत मस्त है इनकी। ना भरोसा हो तो आप वैसे भी कभी कॉल करके देख सकते हैं कस्टमर केयर पे आप, और आपकी कॉल को हमेशा उठाया जाएगा और आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करा जाएगा। तो सबसे पहले हम ओपन करेंगे अपने सबवूफर को। तो ये हमारा सबवूफर है। तो हमारी अनबॉक्सिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब एक बारी पूरे आइटम्स का ओवर लुक लेते हैं फटाफट। तो फटाफट अपनी एक ओवर लुक ले लेते हैं अपने साउंड बार की। तो गाइस, साइड में मिलता है हमें प्लेन पैनल और सामने है मेटल ग्रिल। यहाँ पे है VW की ब्रांडिंग। साइड में हमको मिलते हैं इसके फिजिकल बटन्स। ये थोड़ा मिट्टी को इग्नोर करना। तो साइड में मिलते हैं फिजिकल बटन्स, वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम माइनस, प्ले पॉज, मोड चेंज, पावर ऑफ, एंड ये लाइट्स ऑफ ऑन करने। गाइस, यहाँ पे आपको USB स्लॉट भी मिल जाएगा, सबवूफर आउटपुट के लिए पोर्ट मिल जाएगा, HDMI ARC पोर्ट, ऑप्टिकल पोर्ट, ऑक्स। ये है VW का वारंटी कार्ड, ये है ऑक्स केबल, एंड ये है यूज़र मैनुअल। ये आपको वॉल माउंट करना है तो आप यूज़ कर सकते हैं। एंड रिमोट VW का, ये ऑलरेडी आप काफ़ी बार देख चुके हैं, तो इसके बारे फंक्शंस के बारे में बात नहीं करेंगे। ये है VW हंटर 160 वॉट का सबवूफर। एंड गाइस, काफ़ी अच्छा दिख रहा है ये। फ़ोटोज़ में थोड़ा अलग दिखता है, लेकिन इन रियल लाइफ जब अपनी आंखों से देखोगे तो आपको लगेगा पता कि हाँ भाई, सच में कुछ चीज़ है। जो इसके ऊपर पेंट करा गया है, जो भी चीज़ है, ये काफ़ी अलग मटेरियल है। आप इसको टेक्सचर फील कर सकते हैं। ये देखो, आवाज़ आ रही होगी आपको। तो काफ़ी अलग तरह की फिनिशिंग है इसके ऊपर। साइड में मिलता है आपको 6.5 इंचेस का सबवूफर। वो इसको हम बाद में चेक करेंगे, वो और किसी वीडियोस में। एंड ये वायर्ड सबवूफर है, जैसे आपको पता लग गया था साउंड बार में। और आपको एक चीज़ तो दिखाना मैं भूल ही गया, अंदर मिलते हैं इसके 4 ड्राइवर्स, 2 यहाँ पर, 2 वहाँ पर। सामने डिस्प्ले है, इसको ऑन करते हैं, एक बारी देखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे है इसकी येलो कलर की लाइट। तो काफ़ी, जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में। ये लाइट हमें तब पता लगेगी जब अपने रूम में जाएंगे हम गाने बजाने। तो चलते हैं अपने रूम में फटाफट। आज हम यहाँ पे गाने इसलिए नहीं बजा पाएंगे, ये टीवी ख़राब हो गया। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं अपने रूम में, एंड अब हम करेंगे इसका साउंड टेस्ट। वॉल्यूम है 8।
गुड मॉर्निंग। तो कल का चैलेंज सक्सेसफुल था, मेरी तो आंख लग गई थी, पर ये दोनों चूतिए नहीं सो पाए। इसने मेरी माँ पे हाथ उठाया, आज वो मुझसे बचेगा नहीं। अरे कहाँ जा रहे हो? बात तो सुनो। बोलो ना, हट जाओ। क्या करने जा रहे हो? आज उनको मारोगे। पीछे छोड़ गए ये बिम्बस जो अंग्रेजों से भी अधिक अंग्रेज हैं। शायद आज भी कुछ ना बदलता अगर वो हादसा ना होता। आपके असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस भवानी सिंह। ओपन शट कैसे जी? चले नो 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 अभी तो बातचीत शुरू ही नहीं हुई। मैक्स वॉल्यूम। सर, क्या ये बिजनेस राइवलरी का केस है? Well, we cannot say anything, to be quite honest, except the facts. And the सब पता है सर। नहीं जाऊंगा। इन्होंने किडनैप किया है मेरी बेटी को। सर, ये गंदा आदमी बसी ये बर्बाद कर दिया मेरी बेटी को। मेरी बेटी को रैप किया है। चुप हरामी साला, मेरे खर्च मार के मेरी बेइज्जती करता है। कहता मैं उधर रेप कीता है। आप अपनी कुड़ी को क्या करता सी पैसे ली। I won't tolerate being insulted by the Spence Inspector. Ask him to fuck off. ये क्या कर रहे हैं? तो फ्रेंड्स, मैंने आपको म्यूज़िक, मूवी एंड सीरियल सब चला के दिखा दिया। अब आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा ये किस प्रकार का साउंड बार है। तो सबसे पहले जैसे बॉक्स पे लिखा आता है 160 वॉट, लेकिन ये 160 वॉट के हिसाब से कुछ ज़्यादा ही लाउड है। तो अगर आपको ना बेस पसंद है तो मैं तो ये कहूँगा कुछ मत सोचो, सीधा अंडर 5000 VW हंटर बार को आप ख़रीद सकते हैं। म्यूज़िक एक्सपीरियंस एक नंबर। अगर आप यूट्यूब पे कंटेंट देखते हैं तो आपको लाउडनेस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जैसे ही अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये है नेटफ्लिक्स पे आप सीरीज़ देखेंगे तो उस टाइम OTT प्लेटफॉर्म्स पे ज़्यादातर साउंड बार्स की वॉल्यूम कम हो जाती है। सेम अपने यूट्यूब के कंपैरिजन में नेटफ्लिक्स पे इसकी वॉल्यूम हल्की सी कम पड़ गई है। बट क्या बहुत कम हो गई है? क्या एक्सपीरियंस बिगड़ जाता है? बिल्कुल भी नहीं। एक नंबर साउंड है भाई, एक नंबर बेस है, एंड साउंड में भी कोई डिले नहीं है। जैसे जहाँ पे उनका मुंह चलता है सेम टाइम साउंड आती है। एंड वेरी वेरी नाइस साउंड बार। 5000 फुल वसूल हो गए भाई मेरे तो, मैं तो खुश हूँ। और टीयर डाउन चाहिए तो वीडियो पे भाई 300 लाइक होंगे तो टीयर डाउन मिलेगा, वरना इसको टीयर डाउन नहीं करेंगे हम। एंड आप देख सकते हैं भाई ये लुक्स असली में अच्छे लगते हैं इसके। आपको ना इंटरनेट पे ना आपको समझ नहीं आएगा। अमेजोन पे जिस तरह लिस्टिंग कर रखी है आपको लगेगा कि वूफर सब वूफर कैबिनेट बहुत छोटा है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। रेटिंग की बात करें अगर अपने टेस्ट के हिसाब से करूं, 5 में से 4 नंबर टोटल मूवी एंड म्यूजिक का एक्सपीरियंस मिला के। एंड गाइस, पहले वार्निंग है, अगर आपका रूम छोटा है और या फिर हो सकता है आपके पड़ोसी लड़ाकू हो तो ये साउंड बार आप मत खरीदना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खतरनाक बेस के साथ आता है। लाउडनेस भी बहुत अच्छी है और भाई इसके अंदर मेरे को लग रहा है DSP भी है इसमें। जैसे बॉक्स पे लिखा हुआ है DTS का सपोर्ट है इसमें, तो हो सकता है DSP चिपसेट के साथ आता हूँ। बॉक्स पे लिखा नहीं है, वैसे अपनी तरफ से बोल रहा हूँ मैं।
बट इसमें मैक्स वॉल्यूम भी मैंने करके नेटफ्लिक्स पे भी आपके सामने चलाया था। ये कोई कहीं पे भी कोई आवाज़ नहीं है, कहीं पे भी कोई क्रैकलिंग नहीं है, प्लस बेस भी कहीं नहीं फट रही। ऑप्टिकल, HDMI, ठीक है, ऑक्स, ब्लूटूथ, ये सारी कनेक्टिविटी मिल जाती है आपको। पेन ड्राइव से प्ले करना चाहते हो पेन ड्राइव से प्ले कर सकते हो। और काफ़ी कंपनियों में जो एक कमी है वो ये कंपनी फुल कर देती है, VW। इनकी सर्विस सेंटर आपको बहुत अच्छा मिलेगा। ये साउंड बार 100% होता है हमारे पास से पास। बहुत दिनों बाद भाई प्रोडक्ट कुछ खरीदा था मैंने एंड ये पास हो गया। याद हो आपको, मैंने VW 120 वॉट खरीदा था अभी, वो भी काफ़ी रिकमेंडेड प्रोडक्ट है, आप उसको भी खरीद सकते हैं। बजट अगर आपका अंडर 4000 है, अंडर 5000 है तो गो विद VW हंटर 160 वॉट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।